छोड़ दो ये आदत, छोड़ दो। क्या रखा है इसमें? ये तो वो बीवी है जो साथ रहकर सताएगी और तलाक भी नहीं देगी। लेकिन मुझसे मिलने के पहले थी ना ये आदत तुम्हें? अगर इतना ही डर था तो इतने पास क्यों आए तुम? दूर ही रहना था ना। अरे यही तो बात है, जब तुम नहीं थी तो मेरा दुश्मन सिर्फ मैं ही था। इसके पहले कि मैं तुम्हारा बन जाऊं, जस्ट गो अवे।